तो इतना दिन से परेशान कर रहा है, फिर आज मैं सर्विस सेंटर में लेके आया। प्रॉब्लम तो सॉल्व हुआ नहीं, बस खोल खाल के फिर वापस जोड़ के लेने के बाद फिर मैं उसको ऑन कर रहा हूँ। देखो एक ये वाला सिग्नल दे रहा है, मेरे को कोई आइडिया नहीं है क्या चीज़ का सिग्नल है, बाकी भी स्टार्ट भी नहीं हो रहा है। देखो और मैंने सर्विस सेंटर पे कॉल किया था, बोल रहे वो लोग आ रहे हैं, अब देखते हो आगे क्या बोलते हैं। शोरूम से इंजीनियर का फ़ोन आया था, उन्होंने बोला था गाड़ी को थोड़ा टेढ़ा करने के लिए, तो टेढ़ा किया था। एक हल्का सा फिर बीप वाला साउंड आया, मैं उसको सीधा करके फिर रेस्टार्ट करने की कोशिश किया, फिर भी हुआ नहीं। अभी शोरूम से 2 बंदा आया है, उन लोगों को पूछ लेता हूँ क्या प्रॉब्लम है, देखता हूँ क्या बोलते हैं वो लोग। आप इनका हाथ में जो देख रहे हो, इन्होंने बताया जीपीएस ट्रैकर है, बोला था इसका प्रॉब्लम हो सकता है। बाकी इन्होंने इसको भी खोल के चेक किया था, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं था। फिर उन्होंने इस साइड का एक सेंसर का कॉर्ड निकाला था। अब ये क्या चीज़ का मुझे भी पता नहीं, खोलने के बाद ही पता चलेगा। उन्होंने बताया था दूसरा क्या चीज़ का होता है, जैसे गाड़ी टेढ़ा होता है तो उसमें से बीप का साउंड आता है, तो इन्होंने वो वाला खोल के एक बार ट्राई किए थे। उसको क्या होता है? जैसे गाड़ी गिर जाती है तो सीलन शुरू होता है उसका। अच्छा, लेते रहते। जैसे उनको मैं फ़ोन में बताया था यही प्रॉब्लम है, तो उन्होंने अलग से नया एक सेंसर ले आया था। ये बंद होगा फिर होगा कैसे नहीं होगा। उन्होंने सेंसर को चेंज कर दिया है। अभी चेंज करने के बाद गाड़ी फाइनली स्टार्ट हो चुका है। अभी देखते हो सेंसर कहाँ पे लगा रहता है। एक थोड़ा सा अब इसको चेंज करने के लिए पूरा टैंकी को खोलना पड़ेगा। फिर खोलने के बाद ये देखो, इधर छोटा सा जो दिख रहा है एकदम आगे की तरफ, वो है ये वाला सेंसर। अब इसको निकाल के नया वाला डालना पड़ेगा। अब पुराना वाला है मेरा हाथ में, देखो ऐसे दिखता है। अब इसको चेंज करने के लिए उधर से ही खोलना पड़ेगा पुराना वाला। सेंसर लग चुका है, अभी टैंकी लगा के चेकिंग होगा गाड़ी और कर रहा है कि नहीं सारी चीज़। अब थोड़ा से चेक करते हैं। फाइनली बाइक मेरा फुल रेडी है। अभी भी इसमें प्रॉब्लम है जो इंजन वाला, वो पहले भी आपको बता चुका हूँ, इसका ही वीडियो आएगा, तो सारी चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तब तक के लिए बाय। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट एंड शेयर जरूर करना, और चैनल नया है तो सब्सक्राइब जरूर करके रखना।